Good evening, students. Today we are starting the first chapter of chemistry, the language of chemistry. As we know, there are different languages. Some may speak English, some speak Hindi, some may speak Bengali, Punjabi, French, and so on. In the same way, chemistry is a separate branch of science which has its own language known as the language of chemistry. Alphabets combine to form words, and the combination of words in different languages form the sentences. But जब chemistry की language start होती है तो वो होती है atomic symbol से. Let us see what these symbols are. Symbol is a brief representation of the name of the element. It is a shorthand notation of the name of the element. In 1808, Dalton devised a list of symbols for various elements. His system of circular symbols was very cumbersome to be drawn. Let us see. He used a circle for oxygen, a circle with a dot inside for hydrogen, a circle with a line is for nitrogen, and so on. और ये method काफी ही मुश्किल difficult थे to remember. इसीलिए बाद में Berzelius ने दूसरा method दिया elements को represent करने का. वो method ये था कि या तो elements के first letter से या पहले लेटर और किसी दूसरे लेटर के साथ उस एलिमेंट को रिप्रेजेंट किया जाता था. वी सेड द रिप्रेजेंटेशन ऑफ एलिमेंट्स इज बेस्ड ऑन द फर्स्ट लेटर और द फर्स्ट लेटर अलोंग विद अनदर लेटर फॉर द नेम ऑफ दैट एलिमेंट. द नंबर ऑफ एलिमेंट्स टू बी नेम्ड इज मोर देन 100 एंड द नंबर ऑफ इंग्लिश लेटर्स इज ओनली 26. नंबर इंग्लिश लेटर्स में सिर्फ 26 होते हैं, बट नंबर ऑफ एलिमेंट्स 100 से भी ज्यादा है, ऑलमोस्ट 118. तो इनके नाम कैसे दिए जाए, इसके लिए IUPAC ने, IUPAC इंटरनेशनल यूनियन ऑफ प्योर एंड अप्लाइड केमिस्ट्री ने अलग अलग मेथड्स बताए इनको रिप्रेजेंट करने के. फर्स्ट मेथड इज एटॉमिक सिंबल्स should be given from the first letter of that name. उनके नाम के पहले letter से represent करने का तरीका वो क्या था? Carbon. Carbon is represented as capital C. Boron. It is represented by B. Nitrogen is represented as N. Oxygen is represented as O. Sulfur. It is represented by capital S. Fluorine, it is represented by capital F, and so on. Next method ये है कि जिनमें पहले letter और दूसरे letter से हम किसी element को represent करते हैं. As for example, calcium, Ca, cobalt, CO. बेरियम Ba, बेरिलियम Be, and so on. Always remember the first letter should be written in capital and the second one should always be written in small letter. पहले letter को हमेशा capital में लिखा जाएगा, but अगर दो letter से हम represent कर रहे हैं तो फर्स्ट लेटर कैपिटल में होंगे और सेकेंड वन हमेशा स्मॉल में होंगे. अगर हमने लिखा कैपिटल सी एंड कैपिटल ओ, देन इट इज नो लॉन्गर कोबाल्ट, इट बिकम्स कार्बन मोनोक्साइड, बिकॉज द सिंबल ऑफ कार्बन इज रिप्रेजेंटेड एज कैपिटल सी एंड द सिंबल ऑफ ऑक्सीजन इज रिप्रेजेंटेड बाय कैपिटल ओ, देन इट बिकम्स कार्बन मोनोक्साइड. But if we write capital C and small o, then it is cobalt. Next method, कुछ atomic symbol represent किए जाते हैं from the sound of the name. उनके नाम का sound कैसा है उससे representation होता है. As for example, chlorine. Chlorine is represented as Cl, capital C and small l. But the spelling of chlorine is C-H-L-O-R-I-N-E. The first two letters are not used here. Here the letters used are cap, C and L. The sound
ऑफ द नेम से रिप्रेजेंट किया गया उस एलिमेंट को. टेक अनदर एग्जांपल, जिंक. जिंक इज रिप्रेजेंटेड बाय Zn. मैग्नीशियम. मैग्नीशियम इज रिप्रेजेंटेड बाय Mg. मैंगनीज. मैंगनीज इज रिप्रेजेंटेड बाय Mn. क्रोमियम. क्रोमियम इज रिप्रेजेंटेड बाय Cr. एंड सो कुछ एलिमेंट्स ऐसे भी सिंबलाइज किए जाते हैं. एंड द नेक्स्ट मेथड इज, कुछ एलिमेंट्स का रिप्रेजेंटेशन होता है उनके लैटिन नेम से. एज फॉर एग्जाम्पल आयरन, द लैटिन नेम ऑफ आयरन इज फेरम. सो द सिंबल ऑफ आयरन इज Fe. गोल्ड, द लैटिन नेम ऑफ गोल्ड इज ऑरम. सो द सिंबल इज Au. सिल्वर, आर्जेंटम. सिंबल Ag. कॉपर, क्यूप्रम. Cu. मर्करी. हाइड्रोगैलियम. Hg. एंड सो दीस आर एटॉमिक सिंबल्स. नेक्स्ट इज, व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ एटॉमिक सिंबल. सिंबल रिप्रेजेंट्स द नेम ऑफ द एलिमेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल, कोई भी सिंबल वो उसके नाम को रिप्रेजेंट करेगा. एज फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने लिखा C, तो व्हाट डज C रिप्रेजेंट. C रिप्रेजेंट्स कार्बन, द नेम ऑफ द एलिमेंट. अगर हमने लिखा N, तो N रिप्रेजेंट्स नाइट्रोजन. तो इससे हमें सबसे पहली चीज जो पता चलती है वो है उस एलिमेंट का नाम. C इज फॉर कार्बन, N इज फॉर नाइट्रोजन, Na इज फॉर सोडियम. Na ऑल्सो कम्स फ्रॉम द लैटिन नेम सोडियम. सोडियम का लैटिन नेम नैट्रियम. सो द सिंबल इज Na. पोटेशियम, कैलियम. सो द सिंबल इज के. तो पहली चीज जो रिप्रेजेंट होती है किसी भी सिंबल से वो है उसका नाम. सेकेंड, द एटम ऑफ द एलिमेंट. कितने एटम है उस एलिमेंट में ये भी रिप्रेजेंट होता है उसके सिंबल से. एंड थर्ड वन, द रिलेटिव एटॉमिक मास और द मोलर मास ऑफ द एलिमेंट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेड बाई दैट सिंबल. एज फॉर एग्जाम्पल, द एटॉमिक मास ऑफ कार्बन इज 12, द एटॉमिक मास ऑफ नाइट्रोजन इज 14. इफ वी राइट हियर टू एटम्स ऑफ नाइट्रोजन, टू एन मीन्स टू एटम्स ऑफ नाइट्रोजन, देन इट्स रिलेटिव एटॉमिक मास और मोलर मास विल बिकम 28. 2 into 14 is 28. The use of the atomic symbol makes it easy to remember, read, write or speak the name of the element. It saves time and space to write the name. For example, if we write hydrodiram, the name of 11 letters is represented by only two letters Hg. And the use of symbol makes the study of chemistry more meaningful and universal. जैसे बेटा, अगर हमने कहा कि मर्करी, मर्करी इंग्लिश नेम हो गया, हाइड्रोगैलियम लैटिन नेम हो गया, संस्कृत नेम इसके कुछ और होंगे, या डिफरेंट लैंग्वेजेस में नेम भी इसके डिफरेंट होंगे, पर अगर इसके सिंबल से हमने इसको रिप्रेजेंट किया Hg, तो इट इज सिंबलाइज्ड बाय एवरीवन. वो हर कोई, हर केमिस्ट किसी भी कंट्री का उसे पहचान सकता है, बट अलग अलग नामों से उसे जानना बहुत ही मुश्किल है. Hg, मर्करी, अलग अलग नाम से सभी उसे नहीं पहचान सकते, बट अगर उसको, उसके हमने सिंबल से उसे रिप्रेजेंट किया है, तो हर एक केमिस्ट चाहे वो किसी भी कंट्री का हो उसे रिप्रेजेंट कर सकेगा. आज की क्लास यही ओवर करते हैं. थैंक यू.